तेबे 26 जुलाई शुक्रवार माने आज 10 जिला को 12 रु 20 सेंटीमीटर वर्षा हेबाकु थिबा बेली 12 जिला को 7 रु 11 सेंटीमीटर वर्षा हेबार सूचना दैछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे एक आश्वस्तिकर खबर यह कि एक सप्ताह मध्य 3टी लघुचाप राज्य में नियंटिया वर्षा को भरण करिवो। चाषी तली रुआ काम आगक बढ़िबो। तेबे आसंतु नजर पकाइबा पाणीपागर कौन रही सूचना ताहा जानिबा पई भिडियोटी को शेष पर्यंत निश्चित देखंतु। आउ ता पूर्व आम चैनल को एपर्यंत सब्सक्राइब करनथिले एबे ही सब्सक्राइब कर दियंतु। आउ पाखर थिया बेल आइकन टी को दबाई दियंतु आगक मध्य पाणीपागर अपडेट खबर गुडिक सर्वप्रथम जानिबा पई। तेबे 26 और 27 रे दुईटी लघुचाप सृष्टि हेबाकु थिबारु एहा ओडिशा एवं पश्चिम बंग सीमा उत्तर पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि हेबा सह एहार प्रभाव रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे 26 तारिख में लघुचापर गतिपथ ओडिशा एवं पश्चिम बंग सीमा रहिबो एवं 27 रे सृष्टि होउथिबा लघुचापर गतिपथ उत्तर पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि हेबा सह एहार प्रभाव रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे जुलाई 30 और 31 रे आउ एक घूर्णिबल सृष्टि हेबार संभावना रही जार गतिपथ जना पड़ी नाही। तेबे आज 26 जुलाई शुक्रवार प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा जिलागुड़िक भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक ढेंकानाल खोर्धा नयागढ़ अनुगुल सम्बलपुर बरगढ़ एही 10 जिले में 12 रु 20 सेंटीमीटर वर्षा हेबार संभावना रही। सेहीपरि बालेश्वर जाजपुर पुरी देवगढ़ बौद्ध कंधमाल सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा नवरंगपुर कोरापुट मालकानगिरी एही जिले में 7 रु 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हेबार संभावना रही। सेहीपरि 27 जुलाई 7 जिला को 12 रु 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षिबाकु थिबा जिलागुड़िक केन्दुझर मयूरभंज देवगढ़ सुंदरगढ़ सम्बलपुर झारसुगुड़ा बरगढ़। सेहीपरि 19 जिले में 7 रु 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षिबो। सही जिलागुड़िक है बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक ढेंकानाल खोर्धा पुरी नयागढ़ अनुगुल सोनपुर बौद्ध कंधमाल बलांगीर नुआपड़ा नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट। सेहीपरि 28 जुलाई 6 जिले में 7 रु 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होइपारे। सही जिलागुड़िक केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जाजपुर सुंदरगढ़। तेबे आसुथिबा लघुचाप अपडेट खबर गुडिक सर्वप्रथम जानिबा पई आम चैनल सहित जोड़ी होई रहिबा पई चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर बेल आइकन टी को दबाई दियंतु।